बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। लाइफ इज़ मैजिक में खुश आमदीद। हमारी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश रहें। आजकल सर्दी का मौसम जो शुरू हुआ था बहुत शिद्दत के साथ अब ख़त्म होने वाला है। काफ़ी ठंड कम हो गई है, लेकिन कहते हैं ना कि जाती हुई सर्दी और जब आती है वो सर्दी ज़्यादा ख़तरनाक होती है। ज़्यादा बीमारियाँ जैसे खांसी, नज़ला, बुखार, ये सब कुछ होता है। और आजकल भी यही हाल है कि हर घर में तकरीबन सभी लोग बीमार हैं, जिन खांसी, नज़ला। इसलिए हमने सोचा है कि इसका हल ये है कि कहवे की आपको एक अच्छी सी रेसिपी बताते हैं। इंशाल्लाह इससे आपको खुद फ़र्क महसूस होगा और आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये एक देगची में मैंने 4 कप पानी के लिए, मुझे 3 कप कहवा चाहिए तो मैंने 4 कप पानी के लिए। उसमें हम डालेंगे, ये है मुलेठी जो आराम से आपको पंसारी से मिल जाती है। दालचीनी के ये 2 टुकड़े हैं। मोटी इलायची जो चावलों में इस्तेमाल होती है, और ये छोटी इलायची, सब्ज़ इलायची भी जिसको कहा जाता है। ये सब कुछ इसमें शामिल करके इसको पकने के लिए रख देंगे। अब इतनी देर पकाएंगे कि ये हमारे 4 कप पानी के जो हैं वो 3 कप रह जाएं। तब तक हम इसको पकने देंगे। हल्की आंच पे इसको पकाना है। पहले बॉयल आने तक आंच ज़रा मीडियम रखेंगे। जब बॉयल आ जाए तो इसको बिल्कुल हल्की आंच करके पकने के लिए रख देंगे। जब 4 कप पानी के 3 कप रह जाएंगे तो उस वक्त हमारा ये तैयार होगा। ये लीजिए, ये हमारा कहवा तैयार हो गया। इसमें अब आपकी अपनी मर्ज़ी है। शहद भी बहुत अच्छा है इसमें डाल के पीना, और अगर शक्कर डाल के पिएँ तो वो भी बहुत अच्छी है, गले के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अब इसे एक कप में निकालते हैं और इसमें शक्कर मिक्स करते हैं। 1 कप में 1 खाने का चम्मच शक्कर मिक्स कर लें। ब्राउन शुगर जिसे कहा जाता है वो मिक्स करें। लेकिन इस कहवे का ये है कि आप एक सुबह एक दफ़ा पी लीजिए और फिर रात को सोने से पहले पी लें। पी के तो बस सो जाएं, और पानी वगैरह इसके बाद 1 घंटे तक पानी बिल्कुल ना पिएं। इंशाल्लाह ताला आपको बहुत इसका फ़ायदा होगा। दवाइयाँ खाने से बेहतर है कि घर के जो टोटके हैं या घर में जो चीज़ें मौजूद हैं उनसे पहले बंदा इलाज अपना करता है। छोटी मोटी जो है नज़ला, खांसी, ज़ुकाम, इनका इलाज इन टोटकों से भी काफ़ी बेहतर हो जाता है। तो इस कहवे को आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको इससे फ़ायदा हुआ है। इसके साथ ही हम अपनी वीडियो का एंड करते हैं एक अच्छी बात के साथ। मैंने ज़िंदगी में एक ही बात सीखी है कि इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक वो खुद हार ना माने। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।